बच्चों ये तो डायनासोर है बच्चों। ओके ये देखो ये हंडोला है। लगता है डायनासोर इस हंडोले को खाएगा। ओके चलो इस डायनासोर को रोकना पड़ेगा बच्चों। ओके ये देखो बच्चों ये डायनासोर तो रुक गया है। ओके ओके अब हंडोला देखो बच्चों सुरक्षित है। ये देखो ये तो बहुत ही प्यारा हंडोला है। ये तो बहुत ही अच्छे से घूमता है बच्चों। ओके और ये देखो मंकी ये है चलने वाला मंकी बच्चों। देखिए ये तो प्यारा बहुत ही प्यारा मंकी है चलता भी है। देखो ये तो बहुत ही प्यारा मंकी है। ओके चलो तुम यहाँ पे खड़े हो जाओ तांगे वाले के पास। और ये देखो ये तो तांगे वाला है। ओहो ये तो देखो इसने तो अपने बैल को उठा दिया है आगे से। क्योंकि चलो तुम यहाँ पे खड़े हो जाओ हंडोले के सामने। ओके और ये देखो ये तो बेबी है चलने वाला बेबी। और मिठुन तोता है। ये देखो ये तो आमने सामने पे खड़े हुए कितने सुंदर लग रहे हैं दोनों जने। ओके ये देखो बच्चों ये चलने वाला बेबी है। ये देखो ये तो बहुत ही प्यारा बेबी है। ये देखो ओहो ये कहाँ पे जा रहा है बच्चों। ओहो ओके ये देखो बच्चों ये छोटा बेबी न्यू का है। ये देखो ब्लैक कमांडो कहाँ चढ़ा खड़ा हुआ है। ये तो शेर वाली गाड़ी के ऊपर चढ़ा खड़ा हुआ है बच्चों। ये देखो चलो इसको नीचे उतारते हैं। ओके तुम यहाँ पे खड़े हो जाओ। ओके ये देखो अब ये पिंजरे वाली गाड़ी सुरक्षित है। ओके अब इस जंगल में छोड़ के आएंगे बच्चों कहीं। इस जंगल में छोड़ के आएंगे इस पिंजरे वाली गाड़ी को। इसने तो शेर को कैद किया हुआ है। ओके ये देखो लगता है इसके दोस्त नहीं रह गए हैं। ये देखो ये तो काफ़ी सारे जंगली जानवर है। लगता है इनको भी कहीं जंगल में छोड़ के आना पड़ेगा। ओके चलो हम इस छोटे वाले डंपर में इसको जंगल में छोड़ के आएंगे बच्चों। ओके बूम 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 बूम। ये देखो बच्चों ये तो ऊँट है। और ये देखो ये तो शेर है बच्चों। ओके चलो इन सभी जंगली जानवरों को इस डंपर में भर के कहीं जंगल में छोड़ के आएंगे बच्चों। ओके बम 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 चलो इन सभी को जंगल में छोड़ के आ जाओ। ओके ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा है। ये तो बहुत ही प्यारी सीएनजी ऑटो रिक्शा है बच्चों। पर इसे मिट्टी में चला नहीं जा रहा है। ओके चलो तुम यहाँ पे खड़े हो जाओ। ओके ये देखो बच्चों ये गंजे वाला भी है। और ये देखो इसके सामने तो मंकी बैठा हुआ है। ये देखो ये मंकी तो लगता है आज डांस नहीं करेगा बच्चों। ये डांसिंग मंकी है पर ये आज डांस नहीं करेगा बच्चों। ओके ये देखो ये तो ब्लैक ये देखो बच्चों ये तो सुपरमैन है बच्चों। ये तो इस ग्रीन कलर के ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ा खड़ा हुआ है बच्चों। चलो इसको नीचे उतार देते हैं। चलो तुम साइड में खड़े हो जाओ यहाँ पे। ये देखो बच्चों ये ग्रीन कलर का ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो ये तो बहुत ही प्यारा अच्छा ट्रैक्टर है बच्चों। ओके ये देखो ये तो एक और बड़ा ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो कि काफ़ी सारे बड़े बड़े टायर हैं बच्चों। ओके ये देखो ये तो बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है बच्चों। चलने वाला ट्रैक्टर है। ओहो ओके ये देखो बच्चों ये बुलडोजर। चलो इस बुलडोजर से मिट्टी भरवाते हैं बच्चों इस ट्रैक्टर में। ओके चलो ओके चलो बुलडोजर तुम इसमें मिट्टी भरते हैं। ये देखो बच्चों इसका तो काफ़ी बड़ा बकेट है बच्चों। ये तो बहुत ही काफ़ी सारी मिट्टी भरता है बच्चों। ये देखो इसने तो मिट्टी को भर दिया।